ऐ मेरे परवरदिगार, मैंने इस दुनिया के हर रंग को देख लिया। मैंने अपने और परायों के बदलते हुए चेहरों को देख लिया। मुश्किलात की तूफान खड़े हैं मेरे अल्लाह। मेरे खिलाफ कोई भी साजिश हो, मुझे किसी चीज की परवाह नहीं कि मैंने हमेशा अपनी सारी जिंदगी तेरे सहारे गुजारी है मेरे परवरदिगार। ऐ अल्लाह, मुझे यकीन है कि तू मेरा हाथ थामेगा और मुझे मंजिल मकसूद तक पहुंचाएगा। मैं तेरी रहमत का तलबगार हूं मेरे अल्लाह।